Hi, I'm Dr. Ritika Goyal and I'm a pediatric chest specialist in New Delhi. Today we're going to talk about common causes of stridor in a baby. Stridor को हम normally noisy breathing भी बोलते हैं. ये छोटे बच्चों को by birth भी हो सकता है या at an older age group 3-4 year के age group में भी बच्चों को आ सकता है. ये stridor होता क्या है? Stridor is a very high pitched sound that is produced when the child is trying to inspire through a blocked airway. इसका मतलब जब सांस के रास्ते में कहीं पे रुकावट है, कहीं पे ऑब्स्ट्रक्शन है और बच्चा उसको ओवरकम करके ज़ोर से सांस लेने की कोशिश करता है तो एक अलग तरीके की आवाज़ आती है उसके सांस में. हमारे सांस लेने के ऊपर के रास्ते को लैरिंग्स बोलते हैं. ये लैरिंग्स 3 पार्ट्स में डिवाइडेड होता है. एक होता है वॉइस बॉक्स और वॉइस बॉक्स के ऊपर के हिस्से को बोलते हैं ग्लॉटिस और उसके नीचे के हिस्से को बोलते हैं सब ग्लॉटिस. अगर हम ये ग्लॉटिस देखें तो इसमें एक ऐसा लीफ टाइप स्ट्रक्चर होता है, पत्ती जैसा सा स्ट्रक्चर होता है जो हमारे सांस के रास्ते का ट्रैप डोर होता है. ये खुल बंद होता है. जब हम सांस लेते हैं तो ये खुल जाता है और जब हम खाना खाते हैं तो ये बंद हो जाता है. इस तरह से हमारे सांस के रास्ते को प्रोटेक्ट करता है सो दैट इसके अंदर कोई खाने की चीज़ या हमारा सलाइवा ये सब कुछ ना जाए. अगर हमारे ग्लॉटिस में, वॉइस बॉक्स में या सब ग्लॉटिस में कोई भी खराबी हो, बनावटी खराबी हो या उसके फंक्शन करने में खराबी हो तो यहाँ पे ऑब्स्ट्रक्शन हो जाती है जिसकी वजह से स्ट्राइडर बनता है. इसका मोस्ट कॉमन कॉज बच्चों में लैरिंगोमलेशिया होता है. अराउंड 70% ऑफ बेबीज़ हु कम विथ स्ट्राइडर हैव लैरिंगोमलेशिया. It is that common and it is a self-limiting problem. Now what happens in laryngomalacia is जो ये glottic structures होते हैं, जो पत्ती वाला structure होता है, उसकी cartilage की weakness होती है जिसकी वजह से ये खुल बंद तो होता है लेकिन ये पूरी तरीके से नहीं खुलता है और ये सांस के रास्ते को कहीं ना कहीं बंद करके रखता है जिसकी वजह से बच्चे को सांस लेने में ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है और उसकी noisy breathing होती है. लैरिंगोमलेशिया जैसे जैसे बच्चा बड़े होता है उसका वज़न बढ़ता है, उसकी कार्टिलेजेस स्ट्रॉन्ग होती हैं, ये अपने आप ठीक हो जाता है. ये लैरिंगोमलेशिया 1 साल तक बच्चों में ठीक हो जाता है लेकिन तब तक बच्चों को सांस लेने में कुछ कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं. इसीलिए इसका डायग्नोसिस करना ज़रूरी है. रेस्ट 30% ऑफ द कॉजेज ऑफ स्ट्राइडर आर मैनी. लाइक कोई ग्रोथ हो सकती है, लैरेंजियल हिमैंजियोमा हो सकता है, लैरेंजियल क्लेफ्ट हो सकता है, वेब हो सकता है. देन वोकल कॉर्ड्स की पैल्सी हो सकती है. इसका मतलब जो वोकल कॉर्ड्स है वो ऐसे ऐसे मूव करते हैं जिससे कि हमारी आवाज़ निकलती है. कुछ बच्चों में ये वोकल कॉर्ड्स जो है वो ख़राब होने की वजह से ये मूव नहीं करते, ये बंद पड़े रहते हैं और सांस के रास्ते को बंद कर देते हैं. ये भी बाय बर्थ भी हो सकता है, किसी सर्जरी के बाद इंजरी से भी हो सकता है. दैट इज़ अनदर कॉज ऑफ स्ट्राइडर. अनदर नॉट सो कॉमन बट येस सीन कॉज ऑफ स्ट्राइडर इज सबग्लॉटिक स्टेनोसिस. इसमें क्या होता है, हमारी वॉइस बॉक्स के नीचे का जो एरिया होता है, विंड पाइप और वॉइस बॉक्स के नीचे का जो एरिया होता है वो पतला होता है. वो ऐसा पिन पॉइंट जैसा होता है. उसको नॉर्मली इतना बड़ा होना चाहिए तो वो इतना पतला होता है. उस वजह से वहाँ से भी सांस लेने में बच्चों को दिक्कत होती है और ये नॉइजी ब्रीदिंग होती है. फ्यू अनकॉमन कॉजेज आर ट्रेकियल स्टेनोसिस जिसमें हमारी जो विंड पाइप है जिसको ट्रेकिया बोलते हैं वो पतला होता है, नैरो होता है या उसकी वॉल की वीकनेस की वजह से ये ऐसे ना होके ऐसा दबा हुआ होता है जिसको कि ट्रेकियोमलेशिया बोलते हैं. बट दीज आर वेरी अनकॉमन कॉजेज although not unheard of. So how do we diagnose what is the cause of stridor? We do a small investigation called a flexible bronchoscopy. So flexible bronchoscopy में एक पतली सी दूरबीन लेते हैं, नोज़ के थ्रू जाते हैं और ग्लॉटिक स्ट्रक्चर्स को देख के कि वहाँ पे कोई बनावटी प्रॉब्लम तो नहीं है, क्यों इतनी ऑब्स्ट्रक्शन हो रही है, कहाँ से आवाज़ आ रही है, ये देख के वापस आ जाते हैं. प्रोसीजर मामूली सा ही होता है, 10 ही मिनट लगते हैं, कोई मेजर रिस्क भी नहीं होती और ये हॉस्पिटल में ही होता है. So this is how we diagnose a child with stridor, what is the cause of stridor, and accordingly we plan management.